आज दो महत्वपूर्ण खबरें हैं, साथ ही कोरोना वायरस के विरुद्ध लड़ाई में एक जागरूकता गीत भी है जो बमन इंटरटेनमेंट ने प्रस्तुत किया है। दो खबरों में महत्वपूर्ण खबर दोनों ही है, जिसमें एक खबर है जहां सैकड़ों की संख्या में पक्षियों के अचानक मरने से लोग बेहद भयभीत हो गए हैं। दूसरी खबर है प्रशासन के उन दावों की पोल खुलती हुई दिख रही है जिसमें प्रशासन का यह कहना था कि तमाम लोगों तक अनाज और खाने की व्यवस्था हो रही है। तो खबर की शुरुआत करते हैं वैशाली के सहदेई से, जहां कोरोना वायरस के खतरे के बीच चकजमाल गांव में कौवा प्रजाति के पक्षियों की मौत होने का अजीबो गरीब नजारा देखने को मिल रहा है। ब्रह्म स्थान के पास बसवारी में 30 से 40 कौवा मरे हुए पाए गए। वहीं कई कौवों को जिंदा भी देखा गया है। कई अन्य जगहों पर भी कौवे मरे हुए मिले हैं। माना जा रहा है कि आसपास के इलाके में और भी कौवे मरकर गिरे हुए हैं, जिनकी गिनती होने पर मरे हुए कौवे की संख्या 100 के पार पहुंच सकती है। बड़ी संख्या में कौवों के मरने से ग्रामीण दहशत में है। कौवों की मरने की संख्या इतनी ज्यादा है कि लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि ये बर्ड फ्लू से कौवे की मौत हो रही है या फिर कहीं कौवों में भी तो नहीं कोरोना वायरस आ गया है। तरह तरह की बातें गांव में चल रही है। कौवों के मरने का वीडियो भी काफी संख्या में वायरल हो रहा है। ऐसे में ग्रामीणों ने इसकी सूचना स्थानीय प्रशासन को दी है, लेकिन ग्रामीणों का कहना है कि अभी तक इसकी सुधि नहीं ली गई है। कोई भी प्रशासनिक अधिकारी ने आकर इसकी सुधि नहीं ली है कि गांव में क्यों कौवे मर रहे हैं, जबकि कौवों के मरने की तस्वीरें सामने आ गई है। कुछ कौवे तो बांस के ऊपर लटके हुए दिख रहे हैं, कुछ जमीन पे पड़े हुए दिख रहे हैं और इससे गांव वाले बेहद खौफजदा भी हैं। कितना के संख्या में कौवा मरा पड़ा है? 35-40 के जो है संख्या में कौवा जो है मरा हुआ है। आप लोग कब देखे हैं इसे? वो आज देखे हैं। और कल ऐसा कुछ नहीं? कल ऐसा नहीं है। बगल में ब्रह्म स्थान है, वहाँ पे हम लोग जो है आते रहते हैं, लड़का सब लोग बैठा हुआ रहता है। कल तक कुछ नहीं था। आज सुबह में जब हम लोग जो है आए हैं तो जो है उसके बाद जो है देखा तो इधर उधर देखे। उसके बाद जब खोजना शुरू किए तो एक जगह जो है 35-36 के आंकड़ा में जो है मरा हुआ एक जगह। उसके बाद इधर उधर घूमने लगे तो जो है बहुत सारा 2-4 इधर उधर मरा हुआ कौवा दिख रहे हैं। अच्छा, उसमें कुछ जीवित भी है क्या? हाँ, जीवित भी है। बहुत सारा जो उड़ नहीं पा रहा है, उड़ रहा है तो गिर रहा है। इस तरह का भी जो है 10-12 कौवा जो है दिख रहा है अभी। अभी तक कितना संख्या हो गया होगा? लमसम जो है ऐसे तो जो है 40-50 के पार जो है अब खोजेंगे तो लमसम जो है आंकड़ा जो है 50 के ऊपर चल जाएगा। धीरे धीरे बढ़ रहा है। हम लोग खोज रहे हैं और बढ़ रहा है आंकड़ा उसका। मेडिकल टीम को सूचना दिए हैं? हाँ, सूचना दिया गया है, लेकिन अभी तक के नहीं आ पाए। आप लोग कितने बजे देखे थे यहाँ? लमसम जो है 8 बजे से जो है देखा गया है। उसके बाद धीरे धीरे मैसेज चल गया है। आदमी बहुत सारा जो है यहाँ जमा होकर खोज रहे हैं, भीड़ है और दहशत भी है इसके एवज में। मेडिकल टीम सब क्या उम्मीद करते हैं? उम्मीद क्या करे, अब जब इस तरह का मान लिया कोरोना से जो है दहशत में है, उसके बाद एक कौवा जो है मरना शुरू हो गया है, उसके बाद जो मैसेज कर देगा उसके बाद भी रहेगा, तो क्या उम्मीद किया जा सकता है? कौन सा पंचायत का मामला है ये? चकजमाल पंचायत का है, वार्ड नंबर 6 ब्रह्म स्थान के पास है। दूसरी खबर भी बेहद संवेदनशील है, जहां प्रशासन के दावों की पोल खुलती हुई दिख रही है। हालांकि अब तक जो तस्वीरें सामने आ रही थी उसमें वैशाली जिला प्रशासन की ओर से खाने की व्यवस्था की गई है। कई एक जगहों पे सेंटर बनाया गया है जहां लोगों के रहने और खाने की व्यवस्था की गई है। लेकिन वैसे लोग जिनका राशन कार्ड नहीं है, जिनका कोई आसरा नहीं है, झुग्गी झोपड़ी में है, वे किस तरीके से रह रहे हैं, उनको कैसे खाना पहुंचे, ये व्यवस्था कहीं न कहीं ढीली पड़ती हुई दिख रही है। इसी संदर्भ में हम बात करेंगे स्थानीय फिल्म स्टार और समाजसेवी नवनीत से। हेलो हेलो, नवनीत जी, रंजीत पाठक बोल रहा हूँ पूर्वैया रिपोर्ट से। जी जी। सुने कि आप लोग वो 14 जनवरी को जो चिवड़ा दही वगैरह बांटे थे, तो उसका रिस्पांस अब आकर के कुछ मिलने लगा है। कुछ लोग आपसे खाने के लिए फोन कर रहे हैं, गुहार लगा रहे हैं। क्या है ये पूरा मामला? देखिए, ऐसा है कि एक फोन कॉल के माध्यम से और हमसे सहायता मांगी गई और उनके द्वारा ये कहा गया कि आप लोग 14 जनवरी और 1 जनवरी में हम लोगों के लिए सहायतार्थ जो अभियान चलाया था,
उसी तरीके से अभी भी मेरी स्थिति बनी हुई है और हम लोग भूख से मर रहे हैं, भूखमरी के कगार पे हैं। और उनसे बात के दौरान ये पाया कि ये लोग ऐसे लोग हैं। भूखमरी क्यों, जबकि सरकार की ओर से तमाम व्यवस्थाएं हैं, जिला प्रशासन भी लगी हुई है, सभी जगहों पे खाना का पैकेट भिजवाया जा रहा है, कई एक जगहों पे सेंटर बनाया गया, तो भूखमरी क्यों? क्या आपने इसका कोई तहकीकात नहीं किया? किसी इसकी सच्चाई क्या है? जी, मैंने अनुमंडल अधिकारी से बात भी किया हाजीपुर से और उनको इस संदर्भ में सारी जानकारी उनको दी कि ऐसी स्थिति है। तो उनका ये कहना था कि वैसे लोग जो कि मेरे यहाँ आकर मेरे तंबू के नीचे या मेरी जो व्यवस्था है उसके अंदर वो रहेंगे, उन्हीं को वो भोजन देंगे। तो क्या वो लोग अपने बच्चे, अपना मवेशी, अपना जमीन सब कुछ छोड़ करके आ जाए खाने के लिए तंबू में रहने? जो लोग के पास, जिनके पास अपना कोई राशन कार्ड नहीं है, कुछ नहीं है, तो आपने पूछा नहीं कि उन लोगों के लिए क्या होगी व्यवस्था? क्योंकि सरकार तो बार बार बोल रही है कि किसी को नहीं हम रखेंगे भूखे, हर किसी के लिए व्यवस्था। आप लोग समाज सेवी है, स्वयं सेवी है, काम करते हैं, तो इसका क्या निकलेगा निदान? जी, आज हम लोगों ने एसडीओ साहब से भी मुलाकात करने की कोशिश की और जो प्रयास किया गया कि इनके लिए कोई रास्ता निकाला जाए, लेकिन स्थिति ये बनी हुई है कि जिला प्रशासन सिर्फ खाना पूर्ति कर रहे हैं और उनका कहना है कि हम भूखे और गरीबों के लिए सिर्फ वैसे जो यहाँ पे अपना घर परिवार छोड़कर, अपने बाल बच्चों को छोड़कर यहाँ शिफ्ट करेंगे, उन्हीं को हम भोजन देंगे। बेहद गंभीर मसला है। लॉकडाउन में देखिए लोग जा नहीं सकते हैं बाहर कमाने। सरकार की ओर से आश्वासन दिया गया था, केंद्र सरकार, भारत सरकार की ओर से, कि उनको घर पे ही खाना मिलेगा, और अब यहाँ स्थिति आप ये बता रहे हैं कि खाना मिलने में काफी परेशानी है। तो क्या करें वो लोग? नवनीत जी, आप लोग संस्था चला रहे हैं, क्या करेंगे आप लोग? कितना, अगर कहा जाए कि 10 में कितने नंबर आप देंगे वैशाली जिला प्रशासन को, खास करके गरीबों की सेवा के लिए? गरीबों की सेवा कम, अभी डंडे चलाने और दूसरे जितने भी लोग हैं उन पर भौं सिखाने में इनका ज्यादा फोकस है। और आपको बता दें कि ये वैसे लोग हैं जो रिक्शा ठेला चलाकर अपना जीवन यापन करते थे, लेकिन कोरोना वायरस की महामारी न फैले इसके लिए सरकार द्वारा जो लॉकडाउन की घोषणा की गई है और जिससे इनके जीवन यापन का माध्यम छिन गया। कहाँ पे है ये लोग? परिवार भूखमरी के कगार पर। कहाँ पे हैं ये लोग, किस जगह पे हैं? हम तो 2-3 ऐसे जगह बता पाएंगे आपको, और जो हम जमीनी स्तर पर वहां जाकर उनकी पीड़ा को समझे हैं। एक तो जोनल कार्यालय गेट के सामने में एक बस्ती है जो कि रोज मजदूरी करके ठेला रिक्शा चलाकर अपना जीवन यापन करते हैं, और एक मरई रोड में दास टोला है, यहाँ भी वही स्थिति है। नवनीत जी, क्या करें उम्मीद, कब तक इन लोगों के पास खाना पहुंच पाएगा? अगर जिला प्रशासन यहाँ उदासीन है तो आप लोगों के माध्यम से कब तक मिल पाएगा? क्या प्रयास कर रहे हैं आप लोग? जी, हमने एसडीओ साहब को लिखित सूचना दे दी है कि कल से हम लोग ये अभियान चलाएंगे, अन्नदान अभियान, जिसमें वैसे गरीबों को हम लोग अन्न इकट्ठा करते हुए उनको कम से कम 10-15 दिन का राशन हर परिवार को हम कोशिश करेंगे कि हम उनको दे सके और उनकी थोड़ा सा समस्या को कम कर पाए, ये कोशिश हमारी रहेगी। चलिए नवनीत जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों की सेवा करें, आप पूर्वैया रिपोर्ट के साथ जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। जी, बहुत बहुत धन्यवाद। जिस तरह नवनीत ने बताया कि काफ़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जिनके पास अभी खाने का सामान नहीं पहुंच रहा है। ये वे लोग हैं जो रोज़ मजदूरी करके अपना जीवन यापन करते हैं। अब चलते हैं दूसरी खबर की ओर। तो खबर में आगे वमन इंटरटेनमेंट ने एक जनहित में जारी भोजपुरी गीत कोरोना वायरस के खिलाफ जागरूकता के लिए प्रस्तुत किया है। आप उस गीत को सुने। घर में रहें, सतर्क रहें, सावधान रहें।
तो आप जागरूकता गीत का आनंद उठाएं और बंटी सिंह के साथ रंजीत पाठक को दे इजाजत। अगली खबर के साथ फिर मिलते हैं। नमस्कार। बहरी निकली हन घर में रह सबका से बतिया तू हे कह। बहरी निकली हन घर में रह सबका से बतिया तू हे कह। मुश्किल समय बा मजाक बुझाना कोना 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 फैलल जाता देख कोरोना। कोना कोना फैलल जाता देख कोरोना। कोना कोना सटके केहू से ना बतियाई ह आइल परदेसी के चेकअप करई ह बुझला। सटके केहू से ना बतियाई ह आइल परदेसी के चेकअप करई ह। सबके बचावे के बा खुद बचना। कोना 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 फैलल जाता देख कोरोना। कोना कोना फैलल जाता देख कोरोना। कोना कोना एकरा से बचे के ये बाऊ पाई अपने आप में रखी हर सफाई। हाँ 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 एकरा से बचे के ये बाऊ पाई अपने आप में रखी हर सफाई। मास्क लगा के एनी टाइम रखना। कोना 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 फैलल जाता देख कोरोना। कोना कोना फैलल जाता देख कोरोना। कोना कोना